हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एक ऑडिटरी डिसऑर्डर की, जिसे हम टिनाइटस बोलते हैं। तो टिनाइटस में क्या होता है कि इसमें एक लोगों को कान के अंदर से एक सीटी जैसी आवाज़ सुनाई देती है, और अगर कोई सीटी जैसी आवाज़ अगर लगातार सुनाई दे तो वो काफ़ी अननोइंग होता है, काफ़ी परेशानी होने लगती है उससे। तो ऐसे में पेशेंट्स काफ़ी जो हैं परेशान हो जाते हैं। और ये जो आवाज़ है वो हो सकता है सीटी जैसी हो, या हो सकता है हवा जैसी हो, या हमिंग साउंड हो सकती है। तो ये कैसी भी आवाज़ हो सकती है, ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि ये सीटी जैसी ही होगी, ये हवा जैसी भी हो सकती है। तो जैसी भी हो, अगर ये लगातार आ रहा है, या कभी कभी ऐसा होता है कि जब आप साइलेंट कमरे में होते हैं तो ये आवाज़ ज़्यादा परसीव कर पाते हैं आप। तो सभी कंडीशंस में ये काफ़ी लोगों को परेशान करता है, और बहुत बार लोग काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं इस तरह की आवाज़ से, और वो फिर हमारे पास आते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ऐसी अगर आवाज़ें आ रही है कान से, तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसका ट्रीटमेंट अवेलेबल है। तो आपको अपने सिटी में ऑडियोलॉजिस्ट वैसे प्रोफेशनल्स होते हैं जो हियरिंग एज वेल एज बैलेंस रिलेटेड जितने भी डिसऑर्डर्स होते हैं उनको वो डायग्नोज भी करते हैं, और फिर उनकी ट्रीटमेंट भी करते हैं। तो उनसे आपको मिलना है और अपनी ये प्रॉब्लम को बतानी है। बहुत बार मैंने जो देखा है अपने पर्सनल एक्सपीरियंस में, कुछ ऐसे मेडिसिन हैं जो क्लेम करते हैं कि हम टिनाइटस को ठीक कर सकते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम ये वर्क नहीं करता है। इसकी जो ट्रीटमेंट होती है वो साउंड थेरेपी, और जिसे हम और टिनाइटस रीट्रेनिंग थेरेपी, काउंसलिंग एज वेल एज सीबीटी, और भी बहुत सारे ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं। उसकी मदद से कंबाइंड वर्क करके ऑडियोलॉजिस्ट इस प्रॉब्लम को ठीक करते हैं। तो अगर इस प्रकार की कोई दिक्कत है तो आप अपने शहर में ऑडियोलॉजिस्ट से मिलें। और अगर आप मुझसे कोई भी कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो मेरा नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं और मुझसे कंसल्टेशन ले सकते हैं अगर आप परेशान हैं टिनाइटस से। हम मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, फिर कुछ नए नॉलेज के साथ और कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। हैप्पी लिसनिंग।